Thank you, Vandami. Good evening, everyone. I'm Rashmi Bengani from Jain Vishwabharti, London. I would like to extend a warm welcome to all our listeners and viewers across the globe. I pay my homage to Vidrag Mahavir Bhagwan and deepest reverence to Gurudev Mahashramanji and respected Samnijis. There is a saying that the best way to find yourself is to lose yourself in the service of others, which is through seva and sadhana. We see many multiple examples of people in life who have been contributing to the growth and spread of dharmas, and I urge you all, you and me, and all of us can continue to do so. We can all help to, in the cause of this. There's a popular saying by Mahavir, "Don't accumulate if you do not need. The excess of wealth in your hands is for the society, and you are the trustee for the same." So I would urge you all to generously donate to JVB as it needs your support to keep it going for the benefit of whole Jain community and our youth generation. I would now like to call upon respected Samniji, Dr. Pratibha Pragyaji, who is now going to give a talk on neuroscience and karmas. But before she does that, few announcements I would like to make. We are having our tracker system on the JVB website. If you go on the website, you can see there are two links. One is for the tapasya. So khub khub anumodna to all our tapasvis. You can click on the link and register yourself for each day you need to register. And at the end, we would like to felicitate you, all those tapasvis, on the last day of Paryushan. And on the right-hand side, you can see a tracker system. There is one for the adults and a separate one for the children. So you need to click on what tick mark the ones that you have done and email it to JVB. And this is a system whereby we all get to reflect on what we need, on what we can do for ourselves. So the simple do's and don'ts, it highlights the Jain principles. So we all can participate in that. All of you are aware that we are hosting Jain quiz every day, and our Jain quiz is becoming more and more popular. Every day, three winners are announced. So I would urge you all to do take part. It's very exciting. It not only gives you more information on Jainism, but it's also fun. And also there is a surprise prize at the end. A common phrase that comes around, what goes around comes around. And as per Jainism, our thoughts account for our karmas. If we have pure thoughts, we believe in doing the right karmas, and hence the neuroscience behind karma is how one thinks and perceives thoughts positively to do good actions. And to highlight more on this topic, we will shortly hear from Dr. Samini Pratibha Pragyaji, who will give a talk on neuroscience and karma. The talk will be in Hindi, but the PowerPoint presentation, which will be in English. So I hope it will be okay for all our listeners. If we have Diamond and Pragya, could we please hear the results of the Jain quiz? Yeah, sure. Thanks a lot, Rashmi ji. Thank you. Yeah, so continuing to my earlier session, I would just wanted to say that we have seen enthusiastic participation from all across the globe, not only from UK and India, but we have seen participants from Finland, Sweden, Nepal, and even Kenya. So very, very happy to see that our Jain quiz is becoming such an successful one. In total, today we have seen 304 participants, and today's winners are first is Mr. Bishal Ranjan Jain ji,
Second is Kunal Bhansali ji, and third is Himanshu Giriya ji. Congratulations to all the participants and all the winners. Let's keep quizzing and let's keep the momentum going. Om Aram. Back to you, Rashmi ji. Vandami, would you like to come and give your lecture? मंगल के साथ अपनी अपनी ज्ञान चेतना के साथ आगे बढ़ रहा है. तो आज का हमारा विषय कर्मा थियरी एंड न्यूरो साइंस अपने आप में एक ऐसा विषय है जो हमें सोचने को भी कुछ खुराक देता है. सबसे पहले मैं ये कहना चाहूंगी कि जो न्यूरो साइंस है वो एक मॉडर्न साइंस का महत्वपूर्ण भाग है. मॉडर्न जो भी थेरापीज है, यानी जो भी मॉडर्न मेडिकल साइंस है, उसमें भी उसका बहुत बड़ा भाग है. बहुत डेवलपमेंट हुआ है और मानव जाति की बहुत सारी सेवाएं भी हुई है. मैं आज कुछ चर्चा इसलिए करना चाहूंगी कि जो अतीत है, जिस पर हम गौरव करते हैं कि हमारा अतीत ऐसा है, यानी रिलीजन, फिलॉसफी और साइंस, क्या उनके साथ कोई वेडिंग हो सकती है? क्या क्या वो आपस में एक दूसरे के हाथ पकड़ करके चल सकते हैं? क्या क्या वे एक दूसरे को सपोर्ट कर सकते हैं? क्या बहुत बार कुछ लोग कहते हैं कि धर्म कुछ अलग चीज है, फिलॉसफी कुछ अलग चीज है और साइंस कुछ अलग चीज है. तो हम मानते हैं जरूर वे अलग चीज हैं, क्योंकि साइंस है वो वैज्ञानिकों के द्वारा प्रयोगशालाओं में, लेबोरेटरीज में टेस्टेड है, उसके रिजल्ट पब्लिश्ड हैं और उनके प्रयोग हुए हैं. जो रिलीजन है वो एक इंडिविजुअल प्रैक्टिस है और उस इंडिविजुअल प्रैक्टिस को बहुत पब्लिसाइज नहीं किया गया है, क्योंकि उसके बाहर कोई लेब नहीं है. ह्यूमन बॉडी, ह्यूमन माइंड और ह्यूमन थिंकिंग, ह्यूमन स्पीच, वही रिलीजन का आधार बनती हैं. और उसमें भी कुछ ऐसे सटल पॉइंट हैं जिसे हम देखें कि यदि उनको फिलॉसफी में डाल दें तो ये देखा जाएगा कि जो मेटाफिजिकल ड्यूअलिज्म है और उसके आगे हम बढ़ते हैं कि आत्मा का अस्तित्व है, मैटर का अस्तित्व है. अकॉर्डिंग टू जैन फिलॉसफी मैटर है और सोल भी है, तो इन दोनों का भी अपने आप में कनेक्शन कैसा है? तो ये कुछ ऐसे पॉइंट हैं जहां हम देखते हैं कि कुछ मीटिंग पॉइंट खोजे जा सकेंगे. मैं ये नहीं क्लेम करना चाहूंगी कि दोनों एक ही हैं, लेकिन कुछ मीटिंग पॉइंट्स हैं. कहीं कहीं ये दोनों चीजें साथ साथ चलती है. जो न्यूरोसाइंस है मेनली ब्रेन पर आधारित है और ब्रेन की बहुत सारी ऐसी चीजें जैसे ब्रीदिंग है, नरिशमेंट है, इमोशंस है, और जो कि हमारे भीतर के पैशंस हैं और सटल लेवल पर होने वाली बहुत सारी घटनाएं हैं जिनकी व्याख्या ब्रेन और ब्रेन के साथ जुड़े हुए, यानी हमारा अमिग्डाला और हाइपोथैलेमस और नियोकॉर्टिक्स आदि आदि जो ब्रेन के पार्ट है उनके आधार पर समझा जा सकता है, और जो हमारे न्यूरॉन्स हैं उनके आधार पर समझा जा सकता है कि किस प्रकार इन दोनों के बीच बहुत सारी घटनाएं घटित होती है. पूरा शरीर प्रभावित होता है, मन भी प्रभावित होता है और ग्लैंड्री सिस्टम भी प्रभावित होता है. तो एक प्रकार से न्यूरो एंडोक्राइनोलॉजी, जिसे हम एक प्रकार से दोनों सिस्टम की एक वेडिंग के रूप में हम देखते हैं कि कैसे ये सारा घटित होता है. तो हम देखेंगे ये सटल लेवल पर घटित हो रहा है. लेकिन इसके साथ ही जब हम कर्मा थियरी, जैन कर्म थियरी पर चर्चा करते हैं, तो भी हमें लगता है
कि ब्रेन की जो बहुत सारे चेंजेज हैं वो हमारी पर्सनालिटी को प्रभावित करते हैं, जो हम सोचते हैं और सोचने के बाद जब प्रोसेस होती है और उसके बाद जो हमारे ब्रेन के द्वारा होने वाली बहुत सारी घटनाएं हैं उसको हम न्यूरोप्लास्टिसिटी के रूप में देख सकते हैं, क्योंकि इनका जो नेटवर्किंग है और उनकी प्रोसेस है और उनमें होने वाले चेंजेज हैं उनको समझने के लिए, यद्यपि हमारे समाज में बहुत सारे डॉक्टर्स भी हैं, मैंने पहले सोचा नहीं, जरूर मैं सोच सकती थी कि मेरे साथ एक डॉक्टर भी बैठता और हम दोनों साथ करते तो हो सकता है नेक्स्ट स्टेप वो हो जाएगा। लेकिन आज मैं अपने आप में इस बात को प्रस्तुत करना चाहूंगी कि जो हमारी बिहेवियरल पैटर्न्स हैं, आप देखिए कि एक व्यक्ति एक बार डरता है और डरने के बाद यदि वह घटना बार बार घटित होती है और जब रिपीटेटिव हो जाती है तो वो हमारे भीतर से एक प्रकार से हैबिट पैटर्न का रूप ले लेती है। और न्यूरोसाइंटिस्ट डोनल्ड हैब ने ये कहा, व्हाट फायर्स टुगेदर वायर्स टुगेदर, यानी भीतर एक प्रकार की वायरिंग हो जाती है और वही वायरिंग एक प्रकार से हमारे आदत के रूप में हमारे बिहेवियर को बार बार जब जब वह घटना घटित होती है और उस घटना का घटित होना उससे पहले ही हमारा ग्लैंडरी सिस्टम, हमारा शरीर का जो मोटर नर्व सेंसरी नर्व्स वो, और उसके बाद हम देखें तो हमारा मसल सिस्टम और हमारा पूरा पर्सनालिटी उस रूप में रिस्पॉन्स करने लग जाता है और इवेंचुअली वो एक प्रकार से एक सेट पैटर्न बन जाता है कि ऐसा होगा तो ऐसा होगा। बहुत सारे लोगों को बिजली कड़कती है, बादल बरसते हैं, उनका मूड थोड़ा डिफरेंट हो जाता है। बहुत सारे लोगों को कॉकरोच देख करके बड़ी घबराहट होती है, किसी किसी को लिजर्ड्स यानी छिपकली देखते ही ऐसा लगता है कि पता नहीं क्या हो गया, मुझे कई बार ऐसा लगता है कि मुझे कोई डर नहीं लगता। लेकिन एक बार मुझे याद है कि मैं असम की यात्रा कर रही थी, इंडिया में तो आप जानते हैं कि लोड शेडिंग हो जाती है और इलेक्ट्रिसिटी रहती नहीं, घोर अंधेरा, और जो आप देखिए असम का मौसम भी बड़ा विचित्र है, नमी होती है, और अचानक से ऊपर से एक छिपकली मेरे ऊपर गिरी मेरे पांव पर, और मैं तो उसकी गिरने से मुझे लगा कोई पत्थर जैसी कोई चीज गिरी है और मैं इतनी घबराई और मैंने ऐसे थोड़ा सा चिल्लाना शुरू किया, अरे क्या हो गया, क्या गिर गया। इतने में घर वाले बेचारे लालटेन लेकर आए, टॉर्च लेकर आए, देखा तो एक बहुत बड़ी सारी छिपकली मेरे, और उसके बाद तो मुझे लगा कि ये छिपकली तो ऐसी होती है ये कभी भी गिर सकती है, और जब जब मैं छिपकली को देखती तो मेरे भीतर से भय की संज्ञा आ जाती कि जरूर ये छिपकली मेरे ऊपर गिरेगी और पता नहीं मेरा क्या होगा, क्योंकि मेरे ऊपर दो बार छिपकली, एक बार मेरे मस्तक पर चिपकली गिरी, एक बार मेरे पांव पर गिरी। तो उसके बाद मेरे मन में बैठ गया कि ये तो बड़ा विचित्र प्राणी है। लेकिन आचार्य महाप्रज्ञ जी वे संत लेकिन साइंटिस्ट जैसे अप्रोच रखते थे, मैंने कहा मुझे तो चिपकली देखते ही भय लगता है कि मैं देखूं नहीं और कैसा ही लगता है। उन्होंने कहा डीप रिलैक्सेशन में जाकर इस भय को निकालो और दो दो तीन तीन घंटे कायोत्सर्ग करो, इस जो रिपीटेटिव जो ये तुम्हारे मस्तक में जो भीतर बैठता जा रहा है एक आदत बन जाती है, हो सकता है कि ये भय का मेन कारण बन जाएगा तो तुम इसको डिलीट कर सकती हो। और उन्होंने जो प्रक्रिया बताई मुझे लगा, और उसके बाद आज मैं छिपकली से भयभीत नहीं। यदि ये वायरिंग हो जाती और ऐसी हो जाती, अब देखिए कुछ लोगों को कि उनके बाद वो ऐसी स्थिति में बहुत घबराते हैं, उनका मूड ऑफ हो जाता है, तो हमें समझना होगा ये बहुत ग्रोस उदाहरण है क्योंकि न्यूरोसाइंस बहुत सटल है। और अब देखिए एक ऐसी वायरिंग है, इतने चेंजेस जो हमारे ब्रेन में होते हैं वो हमारे माइंड को इफेक्ट करते हैं, हमारी बॉडी को इफेक्ट करते हैं,
हैं, हमारी थिंकिंग को इफेक्ट करते हैं और हमारी वर्किंग एफिशिएंसी को भी प्रभावित करते हैं। तो आप देखिए न्यूरॉन्स, एक बार हम गुरुदेव महाप्रज्ञ जी के सामने बैठे थे और एक न्यूरोलॉजिस्ट, अभी अभी आपने जो लेक्चर सुना था डॉक्टर प्रताप संचेती जोधपुर के न्यूरोलॉजिस्ट हैं और हमारे समाज में ऐसे बहुत सारे न्यूरोलॉजिस्ट डॉक्टर हैं, तो वो बैठे और चर्चा कर रहे थे और चर्चा करते करते उन्होंने कहा कि किस प्रकार न्यूरॉन्स और हमारा जो स्पाइनल कॉर्ड है और ब्रेन है ये बहुत महत्वपूर्ण भाग है। गुरुदेव ने अपनी ओर से इस बात को स्वीकार करते हुए मोहर लगाई और गुरुदेव ने कहा कि आत्म प्रदेश यानी आत्मा की शक्ति और उस शक्ति को हम देखते हैं चेतना के द्वारा, जो कॉन्शियसनेस है वो पूरी बॉडी में व्याप्त है, द होल बॉडी इज द कंटेनर ऑफ द सोल। लेकिन आप देखिए हमारे कुछ ऐसे भाग हैं जहां पर आत्मा सघन रूप में निवास करती है, उसमें मस्तक का स्थान महत्वपूर्ण है और उसके बाद हमारा जो नाड़ी तंत्र है वह भी महत्वपूर्ण है और उसके बाद हमारा जो स्पाइनल कॉर्ड है वह भी महत्वपूर्ण है। आत्म प्रदेश वहां पर भी सघन होंगे और इसके साथ साथ उन्होंने यह भी मोहर लगाई कि जो ग्लैंडरी सिस्टम है वह भी चेतना का सघन स्थान है और उन्होंने प्रेक्षा ध्यान पद्धति में उसे एक प्रकार से सघन चेतना वाले स्थान को चैतन्य केंद्र साइकिक सेंटर की उपमा दी है। तो बंधु और बहनों हम समझें कि जो ये एक तरफ मटेरियल वर्ल्ड है और दूसरी तरफ चेतना का वर्ल्ड है और ये मैटर और चेतना साथ मिलकर के कैसे काम करती है, तो इसको समझने के लिए जो मेटाफिजिकल ड्यूअलिज्म है, तो बेसिस ऑफ कर्म एंड सोल, उसको हम थोड़ा सा क्लियर करें कि आत्मा है वो चेतना है और कर्म है वो भी सटल मैटर है और जो ऐसे सटल मैटर हैं कि जैसे ही उस पर चेतना की रश्मियां उनका साथ और उसके साथ जब आत्मा का कनेक्शन बनता है और उस कनेक्शन से जो सटल लेवल की जो कॉन्शियसनेस है वो अध्यवसाय बन जाती है और वही आगे जाकर जैन बॉडी सिस्टम में 5 प्रकार के शरीर माने गए हैं, लेकिन मेनली 3 टाइप्स ऑफ बॉडी, द ग्रॉस बॉडी विच इज विजिबल एंड देन तेजस बॉडी, फायरी बॉडी, वो हमारा जैसे डाइजेशन है, बॉडी का ग्लो है और बॉडी में एनर्जेटिक शक्ति है, मूवमेंट है, जितने भी फंक्शंस हैं वो सारे चलते हैं, वो तेजस शरीर है। और उसके बाद जो उससे कर्मों के जो रेसेस हैं वो बाहर निकलते हैं और वो साइकिक कलर यानी लेश्या का रूप धारण कर लेते हैं और उसके बाद औदारिक बॉडी, जो ग्रोस बॉडी है यानी जो हमारा मेंटल फिजिकल एंड वोकल, जिसे हम 3 योग, 3 एक्शंस ऑफ द बॉडी माइंड एंड स्पीच, वो हमारा बहुत ग्रोस लेवल पर घटित होता है। तो ये एक दूसरे को, द न्यूक्लियस पॉइंट इज आवर सोल एंड द सोल इज पासिंग थ्रू द कार्मिक लेयर और जब कार्मिक लेयर को वो पार करती है तो सटल लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस दैट बिकम अध्यवसाय एंड दैट इज अगेन पासिंग थ्रू द तेजस बॉडी एंड देन साइकिक कलरिंग्स, the color of soul itself, and then physical body, endocrine system, and chemical messengers, hormones, उनका एक प्रकार से रूपांतरण होता है और वो आगे बढ़ते हुए physical, mental, and emotional level से जुड़ जाते हैं। तो इस प्रकार ये metaphysical dualism जब हम समझ लेते हैं और उससे आगे हम बढ़ते हैं तो हमें पता चलेगा कि किस प्रकार
जैन फिलोसफी जो दो एंटिटीज मेन है, जीव एंड अजीव, कर्म एंड कॉन्शियसनेस, तो वो उनका संबंध होना और ब्रेन में एंड जो हमारा न्यूरो सिस्टम का एक जाल जैसा पूरे शरीर में व्याप्त है जिसे हम नर्व सिस्टम कह सकते हैं, ब्रेन सघन एरिया है, स्पाइनल कॉर्ड सघन एरिया है, लेकिन बाद में भी पूरी बॉडी में भी जो नर्व सिस्टम का जाल है वहां पर भी न्यूरॉन्स बहुत महत्वपूर्ण काम कर रहे हैं। तो पूरी बॉडी का जो चेतना का जो क्षेत्र है, यानी एक प्रकार से हम समझ सकते हैं कि जो इलेक्ट्रिसिटी की वायरिंग की जाती है वो यद्यपि बाहर इतनी दिखाई नहीं दे रही है लेकिन इनसाइड चारों तरफ वो वायरिंग है, ठीक वैसे ही हमारा जो न्यूरॉन का सिस्टम है वो काम करता है और हमारी जो फिजिकल बॉडी है उसी के आधार पर फंक्शन करती है और उसको एक्टिवेट करने वाला यानी चित्त जो चेतना का स्तर है। और चित्त कहाँ, यानी मेन एक्टिविटी चित्त की ब्रेन के द्वारा संचालित होती है। चित्त एक प्रकार से इंटेग्रल पार्ट ऑफ द सोल एक्टिविटी और उसके आधार पर हमारी जो बाहर में जो दिखाई देने वाली क्रियाएं हो रही है, तो हम समझ सकते हैं कि ब्रेन बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है न्यूरोलॉजी में। और न्यूरोलॉजी न्यूरोसाइंस के बाद जब हम फिजिकल लेवल पर ग्रोस लेवल पर देखते हैं, यानी न्यूरोलॉजी से भी सटल हमारे कर्मोलॉजी है और कर्मों को समझने के लिए अब देखिए ज्ञानावरणीय, दर्शनावरणीय, अंतराय और मोहनीय, चार घाती कर्म है, वेरी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं दर्शन के भी, यानी दर्शन मोहनीय और चारित्र मोहनीय दो भेद हो जाते हैं। तो ये इंटरैक्ट करते हैं हमारे बॉडी सिस्टम में और बॉडी सिस्टम में कैसे इंटरैक्ट करते हैं उनके भी कनेक्शन पॉइंट हैं, यानी फायरी बॉडी तेजस बॉडी के माध्यम से और फिजिकल माइंड यानी जो ब्रेन का एरिया है वहाँ पर वो विशेष रूप से। और उसके बाद क्योंकि ये जो कर्म हैं वो इस न्यूरोलॉजी के थ्रू या हम समझ लें कि समनस्क हमारे रीजनिंग माइंड के थ्रू हमारी पूरी बॉडी को प्रभावित करते हैं। ये चार घाती कर्म बहुत इम्पोर्टेंट हैं। उसके बाद अघाती कर्म की चर्चा आती है और उसमें हम देखते हैं वेदनीय कर्म यानी सुख दुख, प्लेजर सेंसेशन एंड पेन सेंसेशन, और नाम कर्म, गोत्र कर्म यानी स्टेटस एंड फिजिकल बॉडी, जितनी भी हमारी बॉडी लैंग्वेज है, कलर है, कॉम्बिनेशन है, और स्केल्टन कोस्ट है, बहुत सारी चीजें नाम कर्म के साथ, इवन जेनेटिक साइंस यानी हमारे जीन्स तक नाम कर्म के साथ जुड़े हुए हैं। और उसके बाद जो ये लाइफ स्पैन कर्मा है, आयुष्य कर्मा है, ये डायरेक्टली इंटरैक्ट विद द ग्रोस बॉडी सिस्टम और इंटरैक्ट विद द ग्रोस बॉडी। बट ग्रॉस बॉडी itself इज ए हार्डवेयर, उसको भी चलाने के लिए एक सॉफ्टवेयर चाहिए। तो वहां कर्म अपना प्ले करते हैं, कर्म रोल प्ले करते हैं और उसके साथ जो तेजस शरीर है वो प्राण शक्ति के द्वारा यानी वाइटल फोर्स के द्वारा पूरे शरीर में होने वाली बहुत सारी घटनाओं को संचालित करता है। तो कर्मा थियरी का जो ग्रॉस बॉडी और माइंड से जो रिलेशनशिप बनता है वो एक प्रकार से न्यूरोसाइंस के बहुत करीब आ जाता है। ज्ञानावरणीय कर्म, हम देखते हैं कि किसी किसी व्यक्ति उसने मनुष्य का जन्म लिया लेकिन उसको 50 बार पढ़ने पर भी कोई चीज याद नहीं होती है। कुछ लोग इतने ब्रिलियंट होते हैं, फोटोजेनिक मेमोरी होती है और वो एक बार सुन करके ऐसे ग्रहण कर लेते हैं। दर्शनावरणीय कर्म का संबंध निद्रा से है, वह भी हमारे मस्तक से कंट्रोल होती है। और अंतराय कर्म यानी बहुत सारे लेजीनेस है
ओवर स्लीपिंग है, ओवर ईटिंग है, ऐसे सारे हैबिट पैटर्न हमारे बनते हैं, तो वो सारे ऊपर से बनते हैं। और इसके बाद बार बार टेम्पर लूज कर देना, बार बार बॉइल हो जाना, वो सारे भी मोहनीय कर्म के प्रभाव हैं। एक व्यक्ति ने कुछ भी देखा और उसका माथा ठनक जाता है, भीतर से वो बेचैन हो जाता है, जब तक वो गुस्सा ना निकाले तो उसको शांति नहीं पड़ती। तो इस प्रकार ये मोहनीय कर्म का खेल है। किसी किसी व्यक्ति को अपने आप पर इतना प्राउड होता है, एक्सेस प्राउड होता है, तो वो सारे फीलिंग भी हमारे मोहनीय कर्म के हैं और वो भी एक प्रकार से मस्तक से प्रवाहित होते हैं। किसी किसी को एक्स्ट्रा बॉडी कॉन्शियसनेस, नार्सिसिस कॉम्प्लेक्स और सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स, किसी किसी को इंफ्यूरिटी कॉम्प्लेक्स, और ये व्यक्ति को सुखी और दुखी बनाते हैं। तो इस प्रकार इनमें दर्शन मोहनीय और चारित्र मोहनीय कर्म बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। अपॉलोजीज समनी जी, द टाइम इज रनिंग आउट, इफ यू कुड स्टार्ट कंक्लूडिंग, थैंक यू। सो आप देखिए कि ये कर्मा थियरी है, वो अपने आप में बहुत क्लोज आ जाती है कॉन्सियसनेस के, बॉडी और सोल और वो रिलेशनशिप के। तो एक बहुत वास्ट सब्जेक्ट है, मैं इस वास्ट सब्जेक्ट को एक प्रकार से थोड़ा सा, यानी कर्म और कर्म के साथ जो मैटर है, सटल मैटर है, और वह सटल मैटर किस प्रकार आत्मा के साथ काम करता है, वह भी थोड़ा गहरा मैकेनिज्म है, और उसका जो इंटरैक्शन का काम बनता है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि जो जैन में न्यूरोसाइंस और कॉग्नेटिव पर्सपेक्टिव है, वो ज्ञानावरणीय दर्शनावरणीय से जुड़े हुए भी हैं, और हम देखते हैं कि किस प्रकार हमारे जो बिहेवियर सेट होते हैं उसके साथ भी कर्मों की बहुत गहरी व्याख्या हो सकती है। तो मैं समय को देख करके मैं इसको बहुत अधिक न जाती हुई इतना कहना चाहूंगी कि ये पर्युषण का पर्व है, डिटैचमेंट का पर्व है, और इसमें जो हमारी वायरिंग हो चुकी है या थोड़ी हल्की हल्की शुरू हो गई है, कुछ महीनों में, कुछ पूरे वर्ष में कुछ नया घटित हुआ है, तो हम उसको कैसे क्लियर करें, इट इज अप टू यू, थ्रू प्रतिक्रमण, थ्रू मेडिटेशन एंड थ्रू अंडरस्टैंडिंग ऑफ द कर्मा थियरी, वी कैन मेक बिग चेंज इन आवर न्यूरोलॉजिकल मैपिंग एंड न्यूरोलॉजिकल ट्रैक्स, एंड वी कैन अगेन प्यूरिफाई आवर होल बॉडी, माइंड एंड कॉन्सियसनेस। सो थैंक यू, आई कंक्लूड हियर दैट इट इज अगेन ए टाइम टू प्यूरिफाई योर सेल्फ एंड प्यूरिफाई योर अप टू द सटल लेवल ऑफ द न्यूरोलॉजी एंड अगेन अ मीटिंग पॉइंट ऑफ द कर्मा थियरी। ओम अरहम, ओम अरहम। थैंक यू समनी जी, इट्स वेरी गुड एंड वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक। आई थिंक वी नीड टू स्पेंड मोर टाइम, आई थिंक दिस 20 मिनट्स hasn't done much justice to it. Yes, next time with more understanding, and specifically I would like to pay my veneration to Muni Sri Mahendra Kumar Ji Swami, Neuroscience and Karma, because my lecture is not something from my own perspective or on my special study, because we lucky the Muni Sri Mahendra Kumar Ji Swami nowadays in his ninth decade, but he has in-depth knowledge of karma theory and in-depth knowledge of neuroscience, because he did like lot more scientific research in the field of Jainism. So it's one of the Jain sadhu, he did, and he wrote many other books on the science. So books are available at Jain Vishwabharti, those who have interest, and might we can do a one day workshop on the neuroscience and karma. Just today I initiated the subject, but I love this subject, and more understanding, maybe some neurologist would be with us, and some karmologist would be here, then it would be a great
interesting workshop and then some meditative practices. So, Om Arham. Thank you so much. Starting from a very simple level. Yes. Okay, thank you so much, Vandami, for the very informative and a very interesting session. Now, to lighten the mood, in a very short while, we will have the Pipada sisters. But before that, I would like to call Amit Mehta to come and give a short talk on behalf of his father. But before that, can I say a few words for his father, Nalbhai Mehta? I would like to offer a note of thanks and offer my gratitude to Nanunbhai Mehta for sponsoring today. The day is being sponsored by him. And a little brief introduction. He was born in Mombasa, Kenya in 1940. He's the youngest of his seven siblings and moved to UK in 1973. Nanubhai Mehta belongs to a business family. His mother, Puri Bain, was a staunch Jain, and thereby the strong Jain beliefs in Jainism runs in the family roots. Nanubhai and Meena Bain have been very close to Samniji and JVB since many years. He is one of our invaluable patrons, and with his help, we have managed to secure our Jain World Peace Center in Harrow. Nanubhai is not only closely connected with JVB, but is an active member of Navnath Vanik Association. Not only Nanubhai and Meena Bain, but their three children, Bijalbhai Mehta, Amit Mehta, and Avni Mehta, have lent a big helping hand and support to Samniji's and JVB at all times. So I would like to invite Amit Mehta to come and say a few words on behalf of his father, Nanubhai Mehta. Over to you, Amit Bhai. Thank you. Om Arham, and good evening, everyone. My name's Amit Mehta. I've been asked to say a few words in relation to my association with JVB, and in particular, the respective Samnijis. I first got introduced to JVB through my late wife, Abhilasha, who was a Marwari, part of the Marwari Association, and who subsequently introduced my whole family in 2003. Since then, the whole family has been closely associated with JVB. I started attending Samniji's early morning meditation sessions in Dollis Hill, I believe, which I found hugely valuable at that point in time. I also remember when the Samnijis were studying in Sohas in the earlier days, and just a couple of memories that spring to mind. I remember there was a time where they had nowhere to stay for a few days because they were in transit between places they were staying then, near Gow Street, which I personally discovered that actually they never said anything to anyone, that they actually had no place to stay. Yet they were doing overnight shifts during in the library, staying throughout the night, so they had somewhere to stay, and then kind of slept in the daytime. Moreover, I remember when we used to drop food to them, sometimes there were days when they had no food, and yet they didn't even call out for anybody to come and drop them. So I have to say, they really have lived to the true values as monks. I mean, it's so easy to have called on anybody with the association here. So for my association with JVB, I've got to say it's been a real blessing to me on a number of fronts. Firstly, as someone who is involved in the educational sector, I found their children's school has been instrumental and invaluable in teaching all foundations of Jainism to both mine and my brother's children. This will obviously remain with them for the rest of their lives. So I'm really proud to see their Ganshala has grown, as these formative years are so important for the children. Secondly, on a personal note, I remain hugely indebted to the Samnijis, probably forever. When my late wife Abhilasha was diagnosed with aggressive cancer in May 2012, our world obviously turned upside down overnight. I remember when we received the bad news at the hospital in Bushi, the first place we actually went to was the Samnijis, not even without even sharing any of the news with our family. And their mantras and meditation not only made her strong,
and positive. This gave the strength to the whole family, including our two young children, Riley and Prisha, who were only 5 and 6 at the time. Throughout the 15 months battle with cancer, there was not one day that the Samniji is not called at 12 noon to recite the mantras or give relief in through meditation. They used to, that meant sometimes, they would obviously be skipping lunches, missing lessons, but they would be supporting, they were there without, selflessly. There were many nights where they would take the late train from central London out to us in Stanmore so that they could meditate or recite to Abhilasha late at night or very early morning before they went back to university. This, I must say, really helped her to the extent that towards the end of her life, she was in a real state of non-attachment with the children and myself and family, who at one point, she was inseparable from the children. So therefore this was not possible for someone from one state to go to the other without the strength of her, the Samniji's mantras. She also got into a state of non-aversion where nothing impacted her, whether positive or negatively. She was absolutely neutral in the last couple of months. And you could see the state of where she was from the start to the end. And that positivity ran through even when the doctor towards the end said, she has probably, a 1% chance of still getting through this. She came in extremely positive and said, look, that's still 1%. So that positivity ran through a whole mindset and soul. And obviously, so that's great. I'm grateful for the Samnijis for everything they did there. Samnijis were also there towards her last days and the last prayers and final fasting. And again, as I said, they were there for myself and the children, guiding me to remain in peace, guiding me and the children to remain in peace, positive, and gave us the strength to move forward positively. Without the need to for bereavement counseling or anything, they actually said, look, we've got to recognize from a soul perspective what's happened and gave us the strength of how to digest what's happened at such a young age and gave us the strength to kind of move forward. So once again, as I said, I'm only sharing a few words. I remain indebted to the Samnijis. Moreover, they selflessly support so many families and the community as a whole, which is so apparent for everything that they do. So thank you all for listening. And Vandami Namaksami. Thank you, Amit. Thank you, Amit, for sharing your personal story. Can you all hear me? Yes, thank you. Thank you, platforms. They have not only